एक पाकिस्तानी आतंकवादी ने सुंजवा आर्मी कैंप के ऊपर अटैक किया और हमारे एक फौजी को शहीद कर दिया। ये इलेक्शन प्रोसेस के दौरान इस तरह की घटना का होना, इस तरह की मिलिटेंसी रिलेटेड इंसिडेंट का होना हमारे को रिमाइंड करवाता है कि हमारा रिजॉल्व कितना मजबूत होना चाहिए इस मिलिटेंसी को खत्म करने का। लेकिन अफसोस है कि इसी इलेक्शन के चलते हुए राजनीतिक फायदे की वजह से लोगों को गुमराह करने के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस बात करती है पाकिस्तान से बात करने की। किस पाकिस्तान से बात करना चाहते हो? आप उस पाकिस्तान से बात करने की वकालत करते हो जिन्होंने आज आतंकवादी भेज के जम्मू की धरती को लहूलुहान किया। आप उनसे बात करने की बात करते हो जिनकी वजह से आज हमारा एक फौजी शहीद हो गया। आप उनसे बात करते हो जिनसे बात करने का मतलब है कि हमने उन ताकतों को मजबूत करना है जिन्होंने आतंकी हमले जम्मू कश्मीर में करवाए। लगातार इनकाउंटर चल रहे हैं और लगातार बातें चल रही हैं कि पाकिस्तान से बात होनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी का मानना है कि पाकिस्तान से बिल्कुल कोई बात जो है वो नहीं होनी चाहिए। हमारी बात पाकिस्तान से पीओजे को वापस लेने की है। पाकिस्तान एक आतंकी मुल्क है जो जम्मू कश्मीर की धरती के ऊपर आतंकवादियों को भेज रहा है, और जो हमारी धरती पे आतंकवादियों को भेज रहा है उसके साथ बातचीत नहीं हो सकती। उसके साथ उसी जुबान में बात होगी जिस जुबान को वो समझते हैं। आज बात उमर अब्दुल्ला करते हैं पॉलिटिक्स ऑफ डिसीट की। कौन करता है पॉलिटिक्स ऑफ डिसीट? उमर साहब करते हैं। 370 खत्म हुआ तो उमर साहब ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टिसिपेट नहीं करेगी इलेक्शन में। फिर किया। पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुए तो पहले आनाकानी की, बाद में इलेक्शन लड़े और बुरी तरीके से हारे। अब जब असेंबली का इलेक्शन शुरू होता है तो यही उमर साहब कहते हैं कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। बाद में अब गांदरबल से इलेक्शन लड़ रहे हैं। आपकी किसी एक बात पे यकीन कोई कैसे करे? उमर अब्दुल्ला सियासी तौर के ऊपर थाली के बैंगन है, बिन पैंदे का लोटा है, जिसका कोई धरातल नहीं है, जिसपे कभी यकीन किया जा सकता नहीं। ये एक स्टेटमेंट कभी देते नहीं। भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो हमारी कथनी और करनी एक है। हम पॉलिटिक्स में डिसीट नहीं करते, हम पॉलिटिक्स में चीट भी नहीं करते। भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि हम आर्टिकल 370 को खत्म करेंगे, और हमने कब कहा? उस टाइम पे जब कोई ये सोच भी नहीं सकता था कि आर्टिकल 370 और 35 से खत्म होगा। लेकिन हमारा रिजॉल्व था और मजबूती के साथ रिजॉल्व था। हम अपने मकसद पे चले, अपनी लाइन पे चले और हमने अपना मकसद अचीव किया।